Hello friends, myself Professor Ashok M. Jain. In this lecture, I am going to discuss about the construction of DC machine. This is the lecture number 2. Earlier I had developed lecture number 1 and I had discussed about the fundamental principles. In this lecture 2, I am going to discuss the construction of DC machine. Actually, if you see a DC machine, maybe it may be a generator or it may be a motor, right? So basically we have three parts. If you discuss, one part is called as steel, other part is called as copper or aluminium, and third part is called as insulation. Steel ka kaam kya hai? To carry the magnetic flux. Okay, so कभी भी याद रखना स्टील विल बी देयर. आप ऐसे चाहे तो वुड का बना लें, आप लकड़ी का बना लें, नहीं बना सकते. क्यों? प्लास्टिक का बना लें, नहीं. स्टील विल बी रिक्वायर्ड, इट विल कैरी द फ्लक्स. हु विल कैरी द फ्लक्स? स्टील पार्ट ओनली, आयरन पार्ट ओनली. सेकंड पार्ट इज अ कॉपर और एल्यूमिनियम. इट फंक्शन क्या है? टू कैरी द करंट. कॉपर और एल्यूमिनियम विल कैरी द करंट. ओके, एंड थर्ड पार्ट है इंसुलेशन. इंसुलेशन का पर्पज क्या है? टू इंसुलेट ईच वाइंडिंग टर्न्स फ्रॉम ईच अदर, winding to core, right na? And with that current carrying part and non-current carrying part ko insulate karne ke liye insulation will be required. And all these three parts will be designed. Matlab aisa nahi ki kuch bhi size ka core le liya, kuch bhi size ke conductor le liya, nahi. Clear? And koi bhi rotating machine ho, a rotating machine or we can say will, क्या फंक्शन है? कन्वर्जन. कन्वर्जन फ्रॉम एनर्जी फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर. सो दिस डीसी मशीन मे बी ए जनरेटर, इट मे बी ए मोटर. क्लियर? एंड ऑल रोटेटिंग मशीन्स विल हैव टू पार्ट्स. इफ यू वांट यू कैन डिसाइड इनटू टू पार्ट्स. वन इज कॉल्ड एज स्टेशनरी पार्ट कॉल्ड एज स्टेटर, एंड अदर पार्ट कॉल्ड एज रोटेटिंग पार्ट कॉल्ड एज रोटर. राइट? सो टू पार्ट्स आर देयर, स्टेटर एंड रोटर. एनी रोटेटिंग मशीन विल हैव टू पार्ट्स, स्टेटर एंड रोटर. और दोनों को सेपरेट करने के लिए क्या है? एयर गैप रहता है. एयर गैप विल सेपरेट आउट द स्टेटर एंड रोटर बोथ. राइट? नाउ यू कैन से दिस इज द डीसी मशीन. इट मे बी अ मोटर आर जनरेटर, वट एवर दे आर, विल डिस्कस इट लेटर ऑन. So you can say this is the base. This part is called as base. This part. This is the base. Base क्या है? Stationary part की rotating part? Stationary part. इससे जो भी part लगे हुए हैं इसको क्या बोलते हैं हम? Stator. अभी इस part को क्या बोलते हैं? Yoke. This part is called as yoke. That is called as yoke, stationary part. The outermost part of the DC machine called as yoke. This part, clear? क्या function है, क्या है? We'll discuss later on. इससे yoke पे यहाँ पर nut bolt arrangement रहेगा यहाँ पर, right? Nut bolt arrangement से ये क्या कहलाता? Poles, called as field poles. Clear? इसके ऊपर winding है, उसको क्या बोलते हैं? Magnetizing or exciting winding or field winding. It is called as field winding. Field winding. What is the function of the field winding? To make a pole. This will become a pole, right? Clear na? Now, ये जो field poles है इसमें दो part हैं. एक है इसको बोलते pole shoe. ये part क्या कहलाता? Pole shoe. This part called as pole shoe. Clear? Now the second part we have. उसका काम क्या है? रोटेटिंग पार्ट कॉल्ड एज रोटर. यू कैन से यहां पर बीच में एयर गैप आ गया. क्लियर ना? सो दिस इज द रोटेटिंग पार्ट. रोटेटिंग पार्ट में इसको क्या बोलते हैं? आर्मेचर. दिस इज कॉल्ड एज आर्मेचर कोर और रोटर कोर. दिस इज कॉल्ड एज आर्मेचर. बीच में दिख रहा है आपको ये? दिस इज कॉल्ड एज शॉफ्ट. दिस इज कॉल्ड एज शॉफ्ट. ओके, और यहां पर आपका ऐसा कुछ अरेंजमेंट है, इसको बोलते की, सॉफ्ट की. सो की के कारण ये फिक्स रहता है. ओके, these are the slots. ये आपको ये part दिख रहा है ऐसा? Slots and teeth are called as, right? So this part is called as, जो outermost part है, this part is called as teeth. And जो अंदर का part है ये और ये, इसको क्या बोलते हैं? Slots. Clear? और
दिस इज बिटवीन आर रोटर एंड दिस इज स्टेटर एंड दिस इज रोटर, दिस इज कॉल्ड एज एयर गैप. This is called as air gap. Now you can see this is the armature core के ऊपर ये holes दिख रहे हैं. These are called as air holes, right? And this is the ये जो दिख रहा है ना solid नहीं है, laminated है, मतलब stack of thin steel lamination है to reduce the eddy current loss. We will discuss it later on. But it is not a solid, but it is laminated. पत्तियां बहुत इकट्ठी करके बनाए हैं, इसको बोलते हैं laminated core. क्लियर? Holes का purpose क्या है? To इसको ठंडा रखने के लिए, to circulate the air freely, these holes are provided. Clear? तो ये तो हो गया आपका construction part, but कुछ इसमें कुछ दिख नहीं रहा. कुछ part that is a brushes are not shown here, then commutator is not shown here. So I'm going to draw one more figure. Next slide में दिख रहा है, you can see there. So उसमें भी आपका internal part दिखेगा, but अगर आप front view देखेंगे तो front view में वो part नहीं दिखेंगे, right? So I'm going to rub it. These are the parts, stator and rotor. Okay, next slide you can see here. Now you can see here. This is the lifting eye, lifting bolt. We can say, अगर आपको मोटर को लिफ्ट करना है तो इसको लिफ्ट करने के लिए ये है. क्लियर ना? Now you can say field winding कहाँ placed है? Okay, these are the base. Okay, this is the yoke. This is the yoke. This is the field poles are there. Clear ना? और field poles के ऊपर क्या है? Winding है. इसको क्या बोलते हैं? Field winding. Exciting winding. पिछली figure में दिखाया था. तो ये positive है. यहाँ से field winding गई ऐसी ऐसी. Like that. Like this. Like this. And this is connected to negative. So this will become north pole. One will become north. This will become south. This will become north. This will become south. You can say this is a four pole मोटर आर जनरेटर. टू पोल हो सकता है, सिक्स पोल हो सकता है, एट पोल हो सकता है, लाइक दैट. ओके, नाउ यू कैन से हियर, जो पिछले वाले फिगर में दिख नहीं रहा था इसको बोलते कम्यूटेटर. देखो ये दिख रहा है, ऐसा कम्यूटेटर है, लाइक दैट. देखो ये दिस इज द कम्यूटेटर. यू कैन से दिस इज कम्यूटेटर हियर. यू कैन से दिस इज द कम्यूटेटर फ्रंट व्यू. यहां से आप देखेंगे ना ये, तो ये क्या दिख रहा है? शॉफ्ट. This is the shaft, you can see. Clear? It is a keyway, and that is a उसके ऊपर वाला ये क्या दिख रहा है? Commutator. This you can see. This commutator you can see here. और इस commutator के ऊपर brushes will be right. That is you can see brushes are there here. These are the brushes are there. They will ride on the commutator. Clear? और इसको क्या है? Armature windings will be connected. Okay? So armature winding will be connected here. Okay, so this is the armature winding. This is the winding like that. This is the end connection. This is one winding connected to nearby commutator segment, right? And so many windings are there here on the core. This is the core. Oh, solid नहीं, it is a laminated. एक lamination ये है, फिर एक दूसरी पत्ती ये है, ये तीसरी पत्ती है. यहाँ पर laminations हैं. Laminated core क्यों है? Laminated core to reduce the eddy current loss. और यहाँ पर slots are there. तो स्लॉट्स में क्या आ जाएगा? एक कॉइल आ जाएगी, लाइक दैट. ओके, सो दैट इज द वे, दैट इज द अरेंजमेंट. ओके, सो एंड जो यू कैन से दिस इज द ब्रशेस. सो ब्रशेस का ये है, दिस इज कॉल्ड इज पोल शू. ये दिख रहा है ना, ये जो दिख रहा है आपको, दिस इज द पोल शू, लाइक दैट. ओके, ये वाला पार्ट, दिस इज द पोल शू, लाइक दिस. It is like that, and you can see here that is also laminated. It's solid नहीं है, but it is laminated. Stack of thin steel. और ये part यहाँ fix है. यहाँ पर दो nut bolt arrangement है. You can see here this. These are the nut bolt arrangement, and it is fixed. Clear? And उसके ऊपर एक coil है. The coil is placed over it. इसको क्या बोलते हैं? Field winding. So this is the coil placed over it. Clear? And why the area of pole shoe is more, why the area of pole core is less, we'll discuss it later on. But this is called as field poles. Clear? Or field poles mein ye wala part kya hai? Pole shoe, and this is called as pole core. This is pole core, and this is called as pole shoe. Okay? Like that.
ओके सो विल डिस्कस अगेन वन मोर फिगर वी विल ड्रा एंड दैट आई विल ट्राई टू क्लियर योर कंसेप्ट. Now again I am going to show one more figure. So you can say this is the armature core, that is the armature core, these are the windings like this. Okay, this is called a shaft. और यहाँ पर एक key fix करने के लिए arrangement है जिसे to avoid that shifting. Okay, coupling करने के लिए this is the key way. This is the shaft, you can say this is the core, clear. And ये जो दिख रहा है ना ये वाला part, that is called as commutator. Okay, we'll discuss point later on what is the function of commutator. Commutator here, clear, one commutator, another commutator segment like that. Or brushes, you can say this is the brushes. ये जो दिख रहा है ना this part, this brushes will be ride on the commutator. इसके ऊपर fix होता है, fix नहीं होता, ये move होता है, this is fixed. So it will ride on the commutator. So what is the function of the brushes? To collect or to give the current to the armature winding, right? This is the commutator, brushes, armature core, sealed ball or bearings. We have bearings are there here. इसके ऊपर जिससे soft घूमते रहे, right? Pole shoe, you can say these are the field poles. Okay, frame or yoke, outermost part, field winding. This is जो winding दिख रही है ये, it is winding on what? Pole core, pole shoe के ऊपर, pole core के ऊपर field winding. Okay, so that is the complete arrangement of DC machine. The I will have try to visualize the machine, how the machine is there, DC machine is there, right? Okay, next figure I am going to draw, I am going to discuss, that is a, you can say again, you can say this is the field poles. ये जो है ना ये part, ये क्या है frame, okay, यो ये जो part दिख रहा है ना ये ऐसा, ये क्या है ये, it is like that. This is the pole shoe, जो outer part है, it is called as pole shoe. Circular है थोड़ा सा, और यहाँ पर आपका क्या है armature core, ये armature रहेगा, clear. और उसके ऊपर जो winding दिख रही है ना red color में, that is the pink color, that is called as field winding. This is the field winding like that. It is placed here. ये nut bolt arrangement से fix है. Okay, so this winding is placed here, like that. Okay, it is placed here, and this is the nut bolt arrangement is fixed. That is, this is arrangement to connect it to what? Yoke, and that is called as pole shoe. Clear? Okay, and this is the armature core. ये जो है ना, that is the slots. You can say this is the slots we have, and coil is placed here. This is the armature coil. This is the shaft and armature coil. का इसको क्या बोलते हैं? End connections बोलते हैं. End connection. Of armature coil. और इस armature coil का दूसरा end कहाँ connect है? यहाँ पर कहाँ connect है? Commutator भी here. It is like that. It is connected to commutator. And यहाँ पर commutator भी क्या है? Brushes are there here. Brushes are there. So brushes will ride on the commutator and it will collect or give the current to the commutator armature winding. This is the shaft. So just I had tried to visualize the DC machine. It may be motor or it may be a generator. Okay? Right. Same. This is the armature core. This is the fan if you want to cool it down. Clear na? Okay? And yahan par aapka kya hai? This is the armature core. I want to show it here only, right? Next figure. Now, I told you already, in any rotating machine, we have two parts. One is called as stationary part, called as stator, and other is part is called as rotor, called as
रोटर, रोटेटिंग पार्ट कॉल्ड एज रोटर। सो स्टेशनरी पार्ट क्या क्या रहता है, योक, फील्ड पोल्स, फील्ड वाइंडिंग्स, बेयरिंग्स, ब्रशेस एंड एंड कवर्स, दी आर द पार्ट ऑन द स्टेटर। सो विल डिस्कस द योक, व्हाट इज ए योक। यू कैन सी, यू हैव ऑलरेडी सीन व्हाट इज ए योक, आउटर मोस्ट पार्ट ऑफ द मशीन। ओके, सो आई एम जस्ट शोइंग इट अगेन। This is the yoke, this part. इसको क्या बोलते हैं, योक। ओके, दिस पार्ट इज कॉल्ड एज योक, यू कैन से। ये बाहर बाहर वाला पार्ट फ्रेम है, ये वाला पार्ट योक है। काय का बना हुआ है ये, दिस इज द योक। वॉट इज द फंक्शन ऑफ योक, टू कैरी द फ्लक्स। ये जो फ्लक्स है ना, हु विल कैरी द फ्लक्स, आयरन योक, एंड इट शुड बी ऑफ मटेरियल ऑफ आयरन, सॉलिड की लेमिनेटेड, इट इज ए सॉलिड, इट इज नॉट लेमिनेटेड। इसको बोलते कास्ट आयरन है, याद रखना। मैं आपको आगे जाके फ्यूचर में कंफ्यूजन हो सकता है, विच पार्ट इज सॉलिड, विच पार्ट इज लेमिनेटेड, लेमिनेटेड मतलब पत्तियां किस पार्ट में है। आपको याद रखना, कोई पर्टिकुलर पार्ट है, इफ इट इज कैरिंग द करेंट, और करेंट होगा तो क्या होगा, एडी करेंट लॉस होने वाला है। तो उसको एडी करंट लॉस को कम करने के लिए क्या करना है, आपको लेमिनेटेड कोर यूज करना है। किसी पार्ट में करंट है ही नहीं, करंट कैरिंग पार्ट नहीं है, तो एडी करंट लॉस होगा कि नहीं, नहीं होगा। तो इट शुड बी सॉलिड, याद रखना, इट इज मेड अप ऑफ कास्ट आयरन, सॉलिड मतलब कास्ट आयरन। तो यहां पर यू कैन से हियर दैट इज ए योक, आउटर मोस्ट पार्ट ऑफ द मशीन। यहां पर कहीं वाइंडिंग है क्या, नहीं है, इसमें वाइंडिंग नहीं है, तो यहां एडी करंट लॉस नहीं होगा, तो सॉलिड यूज कर सकते हैं, राइट। तो इट इज मेड अप ऑफ कास्ट आयरन। सो आई एम जस्ट गोइंग टू शो इट अगेन बैक। ओके, योक। सो इट इज ए सिलेंड्रिकल योक, आउटर मोस्ट पार्ट ऑफ द मशीन कॉल्ड एज योक, क्लियर। इट इज अनलेमिनेटेड, सॉलिड है, इट इज मेड अप ऑफ कास्ट आयरन, सर्व्स फॉलोइंग पर्पस। क्या पहला काम क्या है इसका, पहला काम क्या है, इट प्रोवाइड्स द मैकेनिकल सपोर्ट टू द फील्ड पोल्स। आपने देखा होगा फील्ड पोल्स आर फिक्स्ड विद द हेल्प ऑफ नट बोल्ट अरेंजमेंट ऑन द योक, इट गिव्स द मैकेनिकल सपोर्ट फॉर द फील्ड पोल्स। सेकंड काम का, इट सर्व्स एज ए प्रोटेक्टिंग कवर फॉर द होल मशीन। सबसे बाहर वाला पार्ट है, तो इट इज वर्किंग एज वॉट, प्रोटेक्टिंग कवर फॉर द होल मशीन। एंड थर्ड पार्ट क्या है, इट कैरीज द मैग्नेटिक फ्लक्स, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शन, कैरी द मैग्नेटिक फ्लक्स। तो प्लास्टिक का बना सकते हैं क्या, कॉपर का, प्लास्टिक का, वुड का, नहीं, ओनली आयरन, बिकॉज आयरन कैरीज द फ्लक्स। सो इट इज मेड अप ऑफ कास्ट आयरन, एंड इट्स फंक्शन क्या, टू कैरी द मैग्नेटिक फ्लक्स प्रोड्यूस्ड बाय व्हाट, फील्ड वाइंडिंग, क्लियर। दिस इज द फंक्शन ऑफ द योक, राइट, आई एम रबिंग इट। सेकेंड पार्ट ऑफ स्टेटर इज व्हाट, फील्ड पोल्स। यू कैन से फील्ड पोल्स के दो पार्ट हैं, देखो, एक दिस इज कॉल्ड इज फील्ड पोल्स। ये यहां पर ये वाला पार्ट कहां कनेक्ट है, योक से, नट बोल्ट अरेंजमेंट, राइट, और यहां पर आपका आर्मेचर कोर रोटेट हो रहा है। सो दिस पार्ट इज कॉल्ड इज पोल शू, और दिस पार्ट इज कॉल्ड इज पोल कोर। नाउ इसके ऊपर वाइंडिंग है कि नहीं, यस, दिस वाइंडिंग इज कॉल्ड इज फील्ड वाइंडिंग। वाइंडिंग है तो कौन सा लॉस होगा, एडी करंट लॉस। टू रिड्यूस द एडी करंट लॉस क्या होना चाहिए, सॉलिड की लेमिनेटेड, लेमिनेटेड, ये पत्ती ये है, दूसरी पत्ती है, इट इज मेड अप ऑफ स्टैक ऑफ थिन लेमिनेशन, इट इज ए लेमिनेटेड पोल कोर। ओके, राइट ना, सो इट इज मेड अप ऑफ व्हाट, मेड अप ऑफ स्टैक ऑफ स्टील लेमिनेशन। व्हाट इज द थिकनेस, 1 mm टू 1.5 mm थिक, बी केयरफुल अबाउट इट, इट इज 1 to 1.5 mm थिक रहता है, रिविटेड टूगेदर, रिविटिंग्स आर देयर, राइट, रिविट्स आर देयर, होल्स आर देयर, राइट। नाउ यू कैन ऑब्जर्व what is the function of the field poles, field winding to produce a flux, and one will become north pole and another will become south pole, in this way it will become a magnet, कौन सा magnet, temporary magnet, right. Now you can say here, you can see the area of pole shoe is more than the area of pole core, या pole core का area pole shoe से कम है, या pole shoe का area pole core से कम है, why, what is the reason,
द क्रॉस सेक्शनल एरिया ऑफ पोल कोर वेयर द फील्ड वाइंडिंग इज बाउंड इज लेस देन द एरिया ऑफ पोल शू ड्यू टू द फॉलोइंग रीजंस. व्हाट आर द रीजन? फर्स्ट रीजन क्या है? द रिड्यूस्ड क्रॉस सेक्शन ऑफ द पोल कोर रिक्वायर्स लेस कॉपर फॉर द फील्ड वाइंडिंग. अगर आपने सबका सेम एरिया रखा होता ज्यादा तो क्या होता? नंबर ऑफ टर्न्स आपको 100 नंबर ऑफ टर्न्स के लिए क्या होगा? ज्यादा कॉपर लगने वाला था. दूसरी जगह आपने ऐसा कर दिया है, ये तो सेम रखा है एरिया, राइट, और ये आपने कम कर दिया, ये पोल कोर ये वाला, इसके 100 टर्न्स बाउंड करने के लिए कॉपर ज्यादा लगेगा कि कम? कम लगने वाला, और यहाँ कॉपर ज्यादा लगेगा अपने अगर सेम एरिया रखा होता तो हमारा इंटरेस्ट नंबर ऑफ टर्न्स में है. आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन द एरिया ऑफ कॉपर. सो बी केयरफुल, लेस द एरिया ऑफ पोल कोर इट विल रिक्वायर लेस कॉपर. सेकेंड, लार्जर पोल शू. आप पोल शू एरिया क्यों बढ़ाया है? पोल लार्जर द पोल शू एरिया इंक्रीज द फ्लक्स पर पोल एंटरिंग द आर्मेचर ड्यू टू रिडक्शन इन द एयर गैप रिलक्टेंस. तो आपको जितना ज्यादा एरिया बढ़ाएंगे उतना फ्लक्स स्प्रेड हो जाएगा, यहाँ नॉर्थ पोल से साउथ पोल में जाएगा. मोर द एरिया ऑफ पोल शू मोर इट विल स्प्रेड आउट मोर, एंड जितना स्प्रेड होगा उतना फ्लक्स कटिंग ज्यादा होगा, और फ्लक्स कटिंग ज्यादा होगा तो EMF induced will also be more. Okay? And third advantage क्या है? ये जो ज्यादा लार्ज एरिया है पोल शू का, इट इज गिविंग द मैकेनिकल सपोर्ट टू द फील्ड वाइंडिंग. जैसे आपके हाथ में हम घड़ी पहनते हैं या चूड़ी पहनते हैं, तो आपका जो आगे वाला हिस्सा है इसको पहुंचा बोलते हैं हाथ का, वो क्या करता है? इट इज गिविंग मैकेनिकल सपोर्ट टू योर वॉच और टू योर बैंगल्स. सिमिलरली द मोर पोल शू एरिया इट इज गिविंग मैकेनिकल सपोर्ट टू द फील्ड वाइंडिंग. अगर ये सेम एरिया होता तो फील्ड वाइंडिंग निकल जाती. ओके, सो दैट इज द रीजन. फील्ड वाइंडिंग का काम क्या है? टू प्रोड्यूस अ फ्लक्स. इसके ऊपर जो फील्ड वाइंडिंग है ना, ये इसका काम क्या है? टू प्रोड्यूस अ वर्किंग फ्लक्स. ओके, ओके, द नेक्स्ट पार्ट आई एम गोइंग टू डिस्कस. ओके, दैट इज नॉट विजिबल, यू कैन से दैट इज अ ब्रशेस. What is the function of brushes? Actually, you can say this is the commutator, this is the armature coil. ये armature coil, this is the end connection. ये armature coil है. ये armature coil कहाँ connect है? एक end ये है और दूसरा end यहाँ connect है. इसको क्या बोलते हैं? Commutator segment. और commutator segment ये जो दिख रहा है ना आपको, ये part, ये that is called as brushes are right on it. This is the another brushes are right on it. Right? So brushes will be there. So क्या करेगा? जब आपकी ये north pole और south pole के बीच में coil है, you are rotating this coil with the help of generator, with the help of some prime mover. So well, coil will cut the flux. Changing amount of flux will be linked with the coil and according to Faraday's law, EMF will be induced. और EMF induced होने के बाद ये brushes will collect. और brushes collect करने के बाद lamp bank को दे देगा यहाँ से. Lambing or coil, heater or kuch, whatever there. So that will glow. Clear na? So what is the function of the brushes? To collect the current from commutator and give to the external circuit. Motor hai toh, it will give the current to the commutator and through commutator it will go to the winding. Then it will become a current carrying coil. That is the function of the brushes. Kyunki current ko lena ya dena, stationary part mein dena ya lena hai. भाई क्वाइल तो ये पार्ट कहाँ है? रोटेटिंग पार्ट. अगर आपने ब्रशेस नहीं लगाए होते तो वो एक या दो टर्न में ट्विस्ट होकर डैमेज हो जाएगा ये कनेक्शन, एंड कनेक्शन. तो टू अवॉइड इट क्या करना पड़ेगा? एक पार्ट रोटेटिंग है ये वाला कम्यूटेटर, और ये पार्ट क्या है? स्टेशनरी स्टेटर है, स्टेशनरी पार्ट है, और ये सिर्फ टच कर रहा है थ्रू द प्रेशर. टच करने के बाद वो इट विल कलेक्ट द करेंट और गिव द करेंट. क्लियर है? सो इसका काम क्या है? नाउ अभी ये जो ब्रशेज है काय का, व्हाट इज मटेरियल वी आर गोइंग टू यूज? यू कैन यूज अ कार्बन. कौन से शेप में? इट इज इन रेक्टेंगल फॉर्म. क्या काम है इसका? टू कलेक्ट द करंट फ्रॉम कम्यूटेटर एंड गिव टू द एक्सटर्नल सर्किट इन केस ऑफ जनरेटर. और मोटर में करंट आएगा एक्सटर्नल सर्किट से
क्लियर, और कहां जाएगा, इट विल गिव द करंट टू कम्यूटेटर, राइट। नाउ मटेरियल कौन सा यूज करते हैं, इट इज यूज कार्बन और कार्बन ग्रेफाइट और मेटल ग्रेफाइट और कॉपर, दीज आर द मटेरियल्स वी कैन यूज फॉर ब्रशेस, इट इज इन द रेक्टेंगल फॉर्म, राइट। सो बट आप चाहो तो कार्बन का बना लो, आप चाहो तो कॉपर का बना लो। करंट डेंसिटी ऑफ कार्बन कितनी है, ओनली 5 एम्पियर पर सेंटीमीटर स्क्वायर, और कॉपर की कितनी है, 23 एम्पियर पर सेंटीमीटर स्क्वायर। एक सेंटीमीटर स्क्वायर का ब्रश है तो 23 एम्पियर इट विल कैरी, और इट विल कैरी ओनली 5 एम्पियर। सो अगर आपका ज्यादा करंट है तो कॉपर का चाहिए, बट कॉपर का प्रॉब्लम क्या है, देयर इज नो फ्रिक्शन, देयर विल बी फ्रिक्शन बिटवीन कम्यूटेटर एंड ब्रशेस, तो यहां पर सेल्फ लुब्रिकेटिंग नहीं है, इट इज नॉट सेल्फ लुब्रिकेटिंग। सो ये क्या होगा, फ्रिक्शन के कारण डैमेज हो जाता है जल्दी, क्लियर। सो वी आर नॉट मेकिंग ऑफ कॉपर, वी आर नॉट मेकिंग ऑफ कार्बन और कॉपर बोथ, इन प्लेस ऑफ दैट वी आर गोइंग टू यूज कार्बन ग्रेफाइट, क्लियर, और कार्बन। सो कार्बन ग्रेफाइट की करंट डेंसिटी विल बी बिटवीन 5 एंड 23 रहेगा, एंड इट विल बी सेल्फ लुब्रिकेटिंग। सेल्फ लुब्रिकेटिंग होने से क्या होगा, फ्रिक्शन कम हो जाएगा, क्लियर। अभी ये जो ब्रशेस है, बैक एंड से क्या लग रहा है, इसको राइड करने के लिए ब्रश होल्डर इज देयर, ब्रश होल्डर में क्या रहेगा, स्प्रिंग इज देयर, सो बिकॉज ऑफ स्प्रिंग इट विल राइड ऑन द कम्यूटेटर, राइट। द ब्रशेज आर हाउस्ड इन ए ब्रश होल्डर विच आर माउंटेड ऑन ब्रश होल्डर ब्रैकेट्स, दीज ब्रशेज आर हेल्ड अंडर प्रेशर ओवर कम्यूटेटर बाई स्प्रिंग। तो ये आपका कम्यूटेटर दिख रहा है, दिस इज द ब्रश होल्डर, और यहां पर क्या रहेगा आपका, यहां पर कम्यूटेटर इज देयर, यहां, क्लियर ना। सो इट इज रेक्टेंगल शेप रहेगा, और ये कम्यूटेटर इसको टच करेगा प्रेशर से इस पे, और आपने आप स्पार्किंग देखी तो यही होती है, क्लियर। दिस इज कॉल्ड एज ब्रश होल्डर दिस पार्ट, और ये रॉकेट, ओके। सो जनरली करंट कॉपर, जो कॉपर है उसकी करंट डेंसिटी कम है, सो कार्बन की करंट डेंसिटी कम, बट इट इज सेल्फ लुब्रिकेटिंग, सो इन प्लेस ऑफ कॉपर और कार्बन वी आर मेकिंग ऑफ कार्बन ग्रेफाइट, ओके। ओके, नेक्स्ट पार्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस, दैट इज द कम्यूटेटर, रोटर। सो रोटर विल हैव टू पार्ट्स मेनली, वन इज कॉल्ड एज आर्मेचर वाइंडिंग एंड अदर इज कॉल्ड एज कम्यूटेटर, ओके। सो रोटर कंसिस्ट ऑफ मेनली सॉलिड और लेमिनेटेड, रोटर के ऊपर वाइंडिंग है ना, आर्मेचर वाइंडिंग, तो क्या होना चाहिए, वाइंडिंग है तो एडी करंट लॉस होगा, सो उसको अवॉइड करने के लिए क्या यूज करने वाले हम, लेमिनेटेड। इट इज रोटर कंसिस्ट ऑफ मेनली आर्मेचर कोर, ओके, हूज आउटर पेरीफेरी स्लॉटेड, आउटर पेरीफेरी स्लॉटेड टू एकोमोडेट द आर्मेचर वाइंडिंग, ओके। द आर्मेचर कोर इज ए स्टैक ऑफ सिलेंड्रिकल स्टील लेमिनेशन ऑफ अबाउट 0.4 mm टू 0.6 mm, जो लेमिनेशन है वो क्या है, 0.4 mm टू 0.6 mm थिक है, टू रिड्यूस द एडी करेंट लॉस, वी हैव डिस्कस्ड ऑलरेडी इन ट्रांसफार्मर और इन बेसिक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, what is how to reduce the eddy current losses. These laminations are insulated from one another by layer of varnish, right. Now armature winding kahan placed hai, armature core ke upar. So armature winding is wound around the armature core. There are two types of armature winding, one is called as a wave winding and other is called as lap connected armature, and other second one is called as wave connected armature. We will discuss these two difference, what is a wave connected, what is a lap connected armature. In next slide me I am going to discuss this wave connected and lap connected armature. These two types of connections are different in the manner in which ends of the armature winding connected to the commutator. Ye jo difference hai dono mein wo kya hai, kis tarah se end of the coil connected to the commutator, दोनों टाइप में अलग अलग है। व्हाट इज द फंक्शन ऑफ द आर्मेचर वाइंडिंग, टू प्रोड्यूस द ईएमएफ, टू प्रोड्यूस द फंक्शन ऑफ द आर्मेचर वाइंडिंग इज टू इंड्यूस एन ईएमएफ ड्यू टू कटिंग ऑफ फ्लक्स अकॉर्डिंग टू फैराडेज लॉ ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक
इंडक्शन. सो दैट इज द आर्मेचर वाइंडिंग. ओके सो वी हैव दिस टू पार्ट्स, स्टेटर एंड रोटर. ओके नाउ नेक्स्ट पार्ट वी हैव दैट इज अ कम्यूटेटर, दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ रोटर, राइट. सो दिस इज द कम्यूटेटर. कम्यूटेटर यू कैन सी दिस इज द आर्मेचर कोर, यू कैन सी दिस इज द आर्मेचर कोर. This is the armature core, right? And इसके ऊपर this is the end connection. This is the coil. You can see this is one coil. Black वाला दिख रहा है, देखो. Clear? This is another coil. So one end of the coil connected to here, another end of the coil is connected to here, and this is the end connection like that. So the end of the coil connected to the commutator. Clear? And this commutator is made up of copper placed on the shaft. Clear? So what is the function of the commutator? We will discuss it later on, but it will work as a converter. It will convert AC to DC, or it may convert DC to AC. It depends whether it is a motor or generator. Okay? So commutator is a group of wedge shaped copper segment of 0.5 mm to 1 mm. Clear? Commutator is also made up of, it is wedge shaped copper segment of 0.5 mm to 1 mm. Thick. These segments are insulated from each other by mica sheet. So you can say this is the wedge shape. ये जो commutator दिख रहा है, ये ऐसा. Clear ना? और इसके ऊपर placed है ये. ये दिख रहा है? This is the rider. This is the rider. और इसके ऊपर brushes fix रहता है यहाँ. यहाँ पर brushes रहता है. Like that. ओके सो हमारा इंटरेस्ट यहां है इस पार्ट में. सो इट इज ए वेज शेप्ड. ओके एंड ईच जो लेमिनेशन है यार सेगमेंट्स हैं वो इंसुलेटेड बाय माइका है. फॉर ए डीसी मोटर कम्यूटेटर एक्ट लाइक ए मैकेनिकल इन्वर्टर. इन केस ऑफ डीसी मोटर इट विल कन्वर्ट इन्वर्टर, मींस डीसी इज देयर, डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है. क्लियर? बट In case of DC generator, it will work as a converter. Converter मतलब it acts like a converter means what? It converts AC into DC. जो generator है वो कभी भी AC ही generate करता है, याद रखना. चाहे DC generator हो चाहे AC generator, कोई भी generator है, according to Faraday's law of electromagnetic induction, it will generate only AC alternating. With the help of converter, we will convert AC to DC. सो कन्वर्टर का काम क्या है? कन्वर्ट इसका कंप्यूटर का काम क्या है? टू कन्वर्ट एसी टू डीसी, दैट इज अ कन्वर्जन. इट इज वर्किंग एज ए रेक्टिफायर. ओके सो ये आपको कंप्यूटर दिख रहा है, ये ब्रशेस हैं, लाइक दैट. विल डिस्कस दिस पॉइंट लेटर ऑन आल्सो. ओके बट आई एम गोइंग टू शो दिस इज द कंप्यूटर. ज्यादा से ज्यादा फिगर दिखाने का पर्पज यही है कि योर कंसेप्ट शुड बी क्लियर. ओके so this is the armature coil. You can say here A B C D coil है. These are the two conductors, we can say. These are the two end connection. This is one coil. ये one coil है having say one turn. ये इसके दोनों end कहाँ connect रहेंगे? Commutator पे. और commutator के बीच में क्या है? Mica sheet is there to insulate it. और ये दो दिख रहा है ना, ये these are the brushes. Okay, like that. Okay. So I have shown what is the function of the commutator. मेरा पर्पज ये था कि ज्यादा से ज्यादा फिगर ड्रा करके आप क्लियर द कंसेप्ट. ओके नाउ दीज आर द कम्यूटेटर. सो आई हैव ड्रॉन मोर एंड मोर फिगर्स. आई हैव एक्सप्लेन व्हाट आर द पार्ट्स ऑफ द डीसी मशीन. क्लियर? नाउ नेक्स्ट इन द नेक्स्ट प्रेजेंटेशन आई विल डिस्कस अबाउट some principal and EMF equation. So I'm stopping here. Thank you very much for listening.